ক্ষমা চাইলেন মোদি, ক্ষমা চাইলেন নরেন্দ্র মোদি, ভারতের প্রধানমন্ত্রী। কেন ক্ষমা চাইলেন? বাংলার মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের জন্য, মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের দোষের কারণে মোদি ক্ষমা চাইলেন। মমতার দোষে মোদি ক্ষমা চাইলেন কেন? কি বিষয়? অন্য কোনো বিষয় আছে কি, কোনো সেটিং বা অন্য কোনো বিষয়? কারণ মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের যে কাজ, সেই কাজকে নিয়ে বা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় যদি কোনো দোষ করে থাকেন, তার জন্য মোদি কেন ক্ষমা চাইবেন? নরেন্দ্র মোদির ক্ষমা চাওয়ার কারণটাই বা কি? সামনে 26-এর নির্বাচন, নতুন কোনো সমীকরণ? রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের দোষে বাংলার মানুষের কাছে হাত জোর করে ক্ষমা চাইলেন দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদি। সরকারি অনুষ্ঠানে ভরা মঞ্চে প্রধানমন্ত্রী বলেন, আমি 70 বছরের ঊর্ধ্বে প্রবীণ মানুষদের সেবা করতে না পারায় ক্ষমা প্রার্থী। কারণ পশ্চিমবঙ্গ ও দিল্লি সরকার আয়ুষ্মান যোজনার সঙ্গে যুক্ত না হওয়ার কারণে তাদের কাছে পৌঁছানো সম্ভব হচ্ছে না। মঙ্গলবার 29 অক্টোবর আয়ুর্বেদ দিবস উপলক্ষে দিল্লির অল ইন্ডিয়া ইনস্টিটিউট অফ আয়ুর্বেদ থেকে বক্তৃতা রাখতে গিয়ে এই মন্তব্য করেন প্রধানমন্ত্রী মোদি। তিনি পশ্চিমবঙ্গে 70 বছরের ঊর্ধ্বে প্রবীণ মানুষদের জন্য বিশেষভাবে উদ্বেগ প্রকাশ করেন। তিনি বলেন, এই দুই রাজ্যের সরকার কেন্দ্রের আয়ুষ্মান ভারত প্রকল্পের সঙ্গে যুক্ত না হওয়ায় এই দুই রাজ্যের 70 অর্ধ প্রবীণ নাগরিকদের কাছে আয়ুষ্মান ভারতের সুবিধা পৌঁছে দেওয়া সম্ভব হচ্ছে না। প্রধানমন্ত্রী জানান, এই দুই রাজ্যের মনোভাবে তিনি ব্যথিত। একই সঙ্গে মোদি জানান, দেশের 70 অর্ধ প্রবীণ নাগরিকদের এই আয়ুষ্মান ভারতের সুবিধা পেতে গেলে অবশ্যই তাদের কাছে আয়ুষ্মান বয়স বন্দনা কার্ড থাকতে হবে। এই প্রকল্পের আওতায় হাসপাতালে ভর্তি হলে একজন 70 অর্ধ প্রবীণ নাগরিক 5 লক্ষ টাকা পর্যন্ত ট্রিটমেন্টের খরচ বিনামূল্যে পাবেন। মোদি আরও জানান, এখনও পর্যন্ত দেশের প্রায় 8 কোটি মানুষ এই আয়ুষ্মান ভারত প্রকল্পের সুবিধা পেয়ে উপকৃত হয়েছেন। মোদির অভিযোগ, এটা দুঃখজনক যে রাজনৈতিক স্বার্থে দিল্লি ও বাংলা এই প্রকল্পের বাস্তবায়নে বাধার সৃষ্টি করছে। আমরা শুনে নেব প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদি কি বলেছেন। 70 সাল কে উপর কে জিতনে বুজুর্গ হ্যায় আর পশ্চিম বঙ্গাল কে 70 সাল কে উপর কে জিতনে বুজুর্গ হ্যায় উনসে ক্ষমা মাঙ্গতা হুঁ কি মেয়ে আপকি সেবা নহীঁ কর পাউঙ্গা। মেয়ে উনসে ক্ষমা মাঙ্গতা হুঁ कि मुझे पता तो चलेगा आपको कष्ट है, मुझे जानकारी तो मिलेगी, लेकिन मैं आपको सहाय नहीं कर पाऊंगा। और कारण, दिल्ली में जो सरकार है और पश्चिम बंगाल में जो सरकार है, वो इस आयुष्मान योजना से जुड़ नहीं रही है, अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए अपने ही राज्य के बीमार लोगों के साथ जुल्म करने की वृत्ति, ये प्रवृत्ति मानवता की दृष्टि से किसी भी तराजू पर खरी नहीं उतरती है। और इसलिए मैं पश्चिम बंगाल के बुजुर्गों की माफी मांगता हूं, मैं दिल्ली के बुजुर्गों की माफी मांगता हूं। देशवासियों की तो सेवा कर पा रहा हूं, लेकिन राजनीतिक स्वार्थ की वृत्ति की दीवारें मुझे दिल्ली के बुजुर्गों की सेवा करने से रोक रही है, पश्चिम बंगाल के बुजुर्गों की सेवा करने से रोक रही है। और मेरे लिए ये राजनीतिक पहलू से मैं बोल नहीं रहा हूं, भीतर एक दर्द होता है कि जिस दिल्ली से मैं बोल रहा हूं, दिल्ली के भी बुजुर्ग मेरी बात सुनते होंगे। मेरे दिल में कितना दर्द होता होगा मैं शब्दों में बयान नहीं कर पाऊंगा। साथियों, गरीब हो, मध्यम वर्ग हो, सभी के लिए इलाज का खर्च कम से कम हो, ये हमारी सरकार की प्राथमिकता रही है। आज देश भर में 14,000 से ज्यादा पीएम जन औषधि केंद्र इस बात के साक्षी हैं
कि हमारी सरकार कितनी संवेदनशीलता से काम कर रही है। जन औषधि केंद्रों पर 80% डिस्काउंट पर दवाइयां मिलती है। अगर ये जन औषधि केंद्र ना होते तो गरीबों को, मध्यम वर्ग को अब तक जो दवाइयां बिकी है उसके हिसाब से मैं कह सकता हूं कि 30,000 करोड़ रुपया उनका दवाइयों के लिए ज्यादा खर्च हुआ होता, उनके 30,000 करोड़ रुपए बचे क्योंकि जन औषधि केंद्र से दवाई मिली, 80% डिस्काउंट में मिली। आप जानते हैं हमने स्टेंट और नी इम्प्लांट में जैसे उपकरणों को सस्ता किया है। अगर ये निर्णय भी ना लिया होता तो सामान्य मानवी पर जिन्होंने ये ऑपरेशन करवाए हैं उनको 80,000 करोड़ रुपए ज्यादा खर्च करना पड़ता। ये हमारे प्रयासों का परिणाम है कि उनके 80,000 करोड़ रुपए बचे हैं। मुफ्त डायलिसिस की योजना से भी लाखों मरीजों का, हजारों करोड़ रुपए का खर्च बचा है। हमारी सरकार जानलेवा बीमारियों से रोकथाम के लिए मिशन इंद्रधनुष अभियान चला रही है। इससे ना सिर्फ गर्भवती महिलाओं की जिंदगी बच रही है, नवजात शिशुओं का जीवन बच रहा है, बल्कि वो गंभीर बीमारियों की चपेट में आने से भी बच रहे हैं। मैं अपने देश के गरीब और मध्यम वर्ग को महंगे इलाज के बोझ से बाहर निकालकर ही रहूंगा और देश आज इसी दिशा में आगे बढ़ रहा है। साथियों, आप जानते हैं बीमारी से होने वाली परेशानी और रिस्क को कम करने के लिए सबसे जरूरी होती है टाइमली डायग्नोसिस। अगर कोई बीमार होता है तो उसे जल्दी जांच की सुविधा मिले, जल्दी इलाज शुरू हो सके। इसके लिए देश भर में 2 लाख से ज्यादा आयुष्मान आरोग्य मंदिर खोले गए हैं। आज इन आरोग्य मंदिरों पर करोड़ों लोगों की कैंसर, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज जैसी बीमारियों की आसानी से जांच हो पा रही है। देखते थकून आज तक बांग्ला, सब्सक्राइब करते भूलें ना।